दिल्ली से हमारे साथ। स्वागत है आपका। मेरे पापा हैं, उनको खांसी है बहुत ज़्यादा। ठीक है, उम्र क्या है उनकी? 76 ईयर है। उनको सांस बहुत फूल रही है और गैस बहुत बनती है। उनको जब गैस इतनी बनती है कि वो बेचैन हो जाते हैं, उनका सिर चक्कर आने लग जाते हैं। जी। और उनको खांसी में इतनी खांसी आती है, जब तक उनका कफ नहीं निकलता ना तब तक उन्हें चैन नहीं आता। जी। कफ बहुत बन रहा है। ठीक है। अच्छा देखो बेटा, इनको बहुत ख्याल रखो। सीने के मर्ज, फेफड़े के मर्ज इस वक्त बहुत ख़तरनाक साबित हो रहे हैं। जो ये माहौल चल रहा है इस वक्त पूरी दुनिया में, तो एक तो 5 गिलास गर्म पानी उन्हें पिलाया करें। और दवा बतौर अगर देना चाहें तो उन्हें माजून आर केयर सुबह शाम दीजिए, 1-1 चम्मच गर्म पानी से। और घरेलू नुस्खा बनाना चाहें तो सपिस्तान, उन्नाब, अलसी 100-100 ग्राम ख़रीदें और 20 ग्राम इसमें पीपलें जो आपके किचन में रहती हैं, 1-1.5 इंच की एक लंबी सी चीज़ होती है जिसे गरम मसालों में पीपलें कहते हैं, 20 ग्राम मिलाकर पाउडर बनाएं और सुबह शाम 1-1 चम्मच गर्म पानी से खिलाएं तो उनको फ़ायदा होना मुमकिन है। जी।